नमस्कार, वेलकम टू F3 हेल्थ केयर। मैं वर्षा अय्यर। आपने अक्सर देखा होगा किसी किसी को बार बार डकार आती है, तो आज हम बात करने वाले हैं डकार के बारे में। तो चलिए मिलकर बढ़ाते हैं एक कदम स्वास्थ्य की ओर। हमारी एक दर्शक है रीटा जी। उन्होंने हमें कमेंट किया था कि डकार के ऊपर आप एक वीडियो बनाइए क्योंकि उनको बार बार डकार आती है। तो लीजिए, आज हम ये वीडियो बना रहे हैं रीटा जी के रिक्वेस्ट पर आप सभी के लिए। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि डकार आते क्यों हैं। आपकी बॉडी में एसिड ज़्यादा होता है, वात ज़्यादा होता है, तो आपको डकार आते हैं। बार बार डकार आना बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे आपके स्टमक में पेन हो सकता है, आपके इंटेस्टाइन में सूजन हो सकती है, आपको अल्सर भी हो सकता है। तो ये सब चीज़ें आपके कैसे कम हो, इसके लिए आपको मैं कुछ रेमेडीज बताऊंगी। सबसे बड़ा कारण ये है डकार आने का कि आपको अपच भी होता होगा। अगर अपच होता है मतलब आपका हाजमा सही नहीं है, तब भी आपको डकार आती है। तो डकार आने का मुख्य कारण अपच भी है। तो इसलिए आज मैं अपच और डकार इसके बारे में कुछ घर की ही रेमेडीज बताने वाली हूँ। मैं कुछ छोटी छोटी चीज़ें आपको बताना चाहती हूँ जिससे आपके डकार और अपच में आराम मिलेगा। तो पहली बात तो यह है कि आपके घर में दूध होगा। दूध ठंडा करके सिप सिप करके पीने से भी आपको डकार में भी आराम मिल सकता है और आपको अपच में भी आराम मिल सकता है। उसके बाद आप पुदीना और इलायची की चाय सिप सिप करके पिएंगे तो भी आपको डकार में और आपके अपच में भी आराम मिलेगा। ये और आपको घी आपको पीना है। घी कैसे पिएंगे? रात को आपको घी पीना है। आपको 1 चम्मच घी लेना है, गर्म पानी में या गर्म दूध में घी डालकर आपको वो पीना है। आपको डकार में भी आराम मिलेगा, आपका अपच भी ठीक हो जाएगा और आपका पेट पूरी तरह से अच्छे से साफ होगा, तो आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगी। अब मैं आपको कुछ एक्यूप्रेशर पॉइंट बताऊंगी जिससे आपको एसिडिटी में और आपके अपच में बहुत आराम मिलेगा, आपके डकार आना भी कम हो जाएगा। ये है आपका एक पॉइंट जहां पर आपको ऐसे दबाना है 60 टाइम्स या फिर 90 टाइम्स आप दबाइए इसको, तो आपको एसिडिटी और आपके अपच में बहुत आराम मिलेगा। और यहाँ पर आपको पूरा काला डॉट लगाना है, ब्लैक डॉट लगाना है और कंटिन्यूसली उसको रखना है। अगर आप यहाँ पर कंटिन्यूस ब्लैक डॉट लगा के रखेंगे तो आपको एसिडिटी में और आपके डकार आने में बहुत आराम मिलेगा। और ये एक पॉइंट है जो यहाँ पे कलाई के बीच में है, यहाँ पर भी आपको सर्कल करके आपको दबाना है और यहाँ पर भी आपको एक ब्लैक डॉट लगाकर ही रखना है। अगर आप ये कंटिन्यू करते हैं तो आपको बहुत आराम मिलेगा, एसिडिटी में भी, आपके अपच में भी, और आपको जो डकार आने की शिकायत है वो भी आपकी कम हो जाएगी। अब मैं आपको एक योग क्रिया बताने वाली हूँ, कपालभाति। कपालभाति में आपको इनहेल और एक्सेल दोनों करना है, सिर्फ एक्सेल नहीं करना है। ध्यान रहे सांस आ भी रही है और सांस जा भी रही है। दोनों हाथों को या कहीं पे भी आप बैठ के वज्रासन में बैठिए, पद्मासन में बैठिए, सुखासन में बैठिए या ऐसे आप बैठ के आपको सिर्फ इनहेल करना है, पहले एक्सेल करना है और फिर ये आपको बहुत ज़्यादा नहीं करना है। पहले आप 20 स्ट्रोक करेंगे, फिर 30 स्ट्रोक करेंगे। जैसे आपकी कैपेसिटी हो वैसे आप बढ़ाते जाएंगे। तो सुबह जब भी आप ये करेंगे तो आपको उसी समय जितनी गैस बनी हुई है आपके अंदर, उतनी डकार आपको वहीं पे आ जाएगी और फिर दिन में आपको डकार नहीं आएगी। आपको डकार में बहुत आराम मिलेगा, आपका हाजमा भी अच्छा हो जाएगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा। आई एम श्योर मेरी बताई हुई टिप्स आपके बहुत काम आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, चलिए मिलकर बढ़ाते हैं कदम स्वास्थ्य की ओर।